Hello friends, here we started to learn a triumph of surgery. A triumph of surgery, written by James Herriot. First, we read about James Alford White. He born on 3 October 1916, 23 February 1995. He born on 3 October 1916 and he was dead on 23 February 1995. He is the writer of the story, and the name of the story is The Triumph of Surgery, means Ek Surgery Ki Jeet. Know by the pen name James Herriot. मतलब इनका real name था James Alford White, लेकिन इनका pen name means writing में इनका name था James Herriot. Was a British veterinary surgeon and writer. ये एक ब्रिटिश वेटनरी सर्जन थे और एक राइटर थे. वेटनरी सर्जन मीन्स डॉक्टर्स ऑफ एनिमल्स. वेटनरी सर्जन मीन्स डॉक्टर ऑफ एनिमल्स. ही वॉज द सर्जन बट ही वॉज ऑल्सो अ राइटर ऑल्सो. एलिमेंट ऑफ द स्टोरी दे आर इन एवरी स्टोरी दे आर फाइव एलिमेंट्स द सेटिंग्स द कैरेक्टर्स द मूड द टोन एंड द कॉन्फ्लिक्ट. The story takes place in a wealthy neighborhood. Most of the action takes place in a veterinary clinic. They are the settings of the. Now we learn the settings of the chapter. The story takes place in a wealthy neighborhood. ये story एक wealthy neighborhood में takes place. Most of the action takes place in the veterinary clinic. इसमें most of the actions थे वो veterinary clinic में ही, मतलब most of the story वो veterinary clinic में ही है. Reader experience the inclusion of the wealthy individual. जो reader है वो एक wealthy individual का experience. There are three characters of the story, Mrs. Pumphrey, Tricky and Dr. Herriot. Mrs. Pumphrey is the mistress of Tricky. Tricky is a dog and Dr. Herriot was the surgeon. Now let's start the chapter. A Triumph of Surgery. Tricky is a small dog. Tricky is a small dog and overhead by his rich mistress. Means overhead means as I told in the movies me big baby aulad. तो जो मिसेस पम्फ्री थी ही वॉज सो रिच. शी वॉज सो रिच मिसेस पम्फ्री. ही फॉल सीरियसली इल एंड हिज मिस्ट्रेस कंसल्ट अ वेटनरी डॉक्टर. वेटनरी सर्जन डज बी परफॉर्म अ ऑपरेशन. डज द डॉग रिकवर. यहाँ पे हमें एक सिंपल सी हमें छोटी सी इसकी एक समरी दी हुई है. ट्रिकी एक छोटा सा डॉग है. इस पम्प फेयर्ड एंड ओवरहेड बाय हिज रिच मिस्ट्रेस. जो कि ओवरहेड हो चुका है अपनी रिच मिस्ट्रेस से. ही फॉल सीरियसली इल. ही मीन्स द ट्रिकी द डॉग. ही फॉल सीरियसली इल एंड हिज मिस्ट्रेस कंसल्ट अ वेटनरी सर्जन. डज बी परफॉर्म अ ऑपरेशन. डज द डॉग रिकवर. मीन्स दे जो ट्रिकी है ही वॉज सो इल. तो हमें ये बताता है कि जो डॉक्टर मिसेस पम्फ्री है वो कभी क्या उस डॉग को कभी कुछ खिला देती जिसकी वजह से वो डॉग सीरियसली इल हो गया. तो मिसेस पम्फ्री कंसल्ट अ वेटनरी सर्जन एंड हु वाज द वेटनरी सर्जन द राइटर ऑफ द स्टोरी मिस्टर हैरियट. Does we perform an operation? वो क्या एक operation perform करेंगे? Does the dog recover? क्या dog कभी सही हो पाएगा? Let's start the chapter. It was really about Tricky this time. I was really worried about Tricky this time. I had pulled up my car when I saw him on the street with his mistress and I shocked at his appearance. He had become hugely fat like a potted horse. With a leg at each corner, his eyes blushed and rheumy, stared straight ahead and his tongue lolled from his jaws. Means it is the first paragraph of the chapter.
let's see the unfamiliar words. Mistress means a woman in a position of authority or control. एक woman जो in a position, एक position में होती है, एक authority और एक control में. Bloated means excessive in a size or amount. Size or amount में बहुत ज़्यादा होना is called the bloated. Sausage, an item of food in the form of a cylindrical length and Michael part of on other. Sausage एक ऐसी सी कुछ खाने की चीज़ होती है जो bloated means जिसे उबाला जाए. Bloodshot of his eyes. Phlegmed or tinged with the blood, typically as a result of tiredness. Means कभी कभी ऐसा होता है ना, हम रात पर सो नहीं पाते हैं जिससे हमारी आंखें थोड़ी लाल लाल हो जाती हैं. लाइक दैट उसी तरह ट्रिकी की भी तो जो आईज थी वो एकदम रेड रेड हो गई थी, लाइक अस रिजल्ट ऑफ टायर्डनेस. रमी वाटरी. रमी मीन्स वाटरी. लोल्ड, सिट लाई और स्टैंड इन अ लेजी रिलैक्सिंग वे. अब हम ये पैराग्राफ पढ़ते हैं. आई वॉज रियली वरीड अबाउट ट्रिकी दिस टाइम. अब मैं ट्रिकी से बहुत ज़्यादा वरीड. हु वॉज आई? I was the writer of the story, means Dr. Harriot. I had pulled up my calves when I saw him in the street and his mistress. जब मैंने अपनी कार रोक दी, जब मैंने उसे सड़क पर देखा उसकी मिस्ट्रेस के साथ. I was shocked at his appearance. मैं उसकी appearance पे shocked हो गया था. He has become hugely fat, like a blocked sausage, with a leg at each corner. मैं उसकी अपीयरेंस को देख के बहुत शॉक्ड हो गया था. वो उसके पास एक बहुत सारा ह्यूजली फैट था, लाइक ए ब्लॉटेड सॉसेज. व्हाट आर सॉसेज? सॉसेज आर लाइक दीज, लाइक इट ऑफ एक खाने की चीज़ होती है सॉसेज, लाइक दैट. ओके, सॉसेज विद एट ई लेग एट ईच कॉर्नर. मतलब उसका बॉडी तो सॉसेज की जैसी थी और लेग्स थे उसके ईच कॉर्नर पे. His eyes bloodshot and rimy. उसकी आई एकदम थकी हुई टाइप, एकदम टायर्डनेस सी हो गई थी और यह पानी से भरी हुई, वाटरी. Stared straight ahead and his, जो कि उसकी आंखें थी तो वो सामने की तरफ घूर रही थी. And his tongue lolled from his jaws. और उसकी टंग जो थी वो लटक रही थी उसकी जॉ. Here you can see the tricky and he is his mistress, she is her mistress. The tricky has a lot of fat here. Mrs. Pumphrey has turned to explain. He was so listless. अब मिसेस पम्फ्री कहती हैं, he was so listless. वो बहुत tiredless है मिस्टर हैरियट. He seemed to have no energy. वो इस तरीके से दिख रहा है जैसे he have no energy now. I thought he must be suffering from malnutrition. Malnutrition means कुपोषण. जब हम अच्छी तरीके से हम खाना नहीं खा पाते हैं, हमें अच्छी तरीके से न्यूट्रिशन नहीं मिल पाता है, दैट्स कॉल्ड द malnutrition. तो मिसेस पम्फ्री कहती है कि मुझे लगता है कि he was suffering from malnutrition. जो ट्रिकी है वो malnutrition से सफ़र कर रहा है. So I have been giving him some little extras between meals to build him up. तो मैंने उसे कुछ एक्स्ट्रा खाना, एक्स्ट्रा मील देना स्टार्ट कर दिया उसे बिल्डअप करने के लिए. सम मेल्ट एंड कोड लिवर ऑयल एंड अ बॉल ऑफ हॉर्लिक्स एट नाइट टू मेक हिम स्लीप. नथिंग मच रियली. क्या जो ट्रिकी था उसे एक्स्ट्रा मील क्या क्या देखी थी? क्या सम माल्ट देखी थी एंड जो फिश कोड है उसका लिवर ऑयल देती थी एंड अ बॉल ऑफ हॉर्लिक्स एट नाइट. सोने के लिए उसको रात में हॉर्लिक्स का एक बॉल दिया करती थी. नथिंग मच रियली. और ऊपर से ऐसे भी बोल रही हैं कि नथिंग मच रियली, इतना भी ज़्यादा नहीं है ये. एंड डिड यू कट डाउन ऑन द स्वीट थिंग्स एज आई टोल्ड यू? अब ये मिस्टर हैरियट बोलते हैं कि आपने उसकी स्वीट थिंग्स कट की जैसा मैंने आपको कहा था. ओह, आई डिड फॉर अ बिट बट ही सीम टू बी सो वीक आई हैड टू रिलेंट. Relent means surrender. मैंने उसे थोड़े टाइम, अब मिसेस पम्फ्रे कहती है कि मैंने उसे थोड़े टाइम के लिए कट की थी उसकी, लेकिन वो इस तरीके से वीक दिख रहा था कि मुझे अपने आप को सरेंडर करना पड़ा. He does love ice cream, cakes and soap, so I can't be refuse him.
उसे आइसक्रीम, केक्स, चॉकलेट्स बहुत पसंद है। आई कांट बी हम और मैं उसे रिफ्यूज़ नहीं कर सकती थी। आई लुक डाउन अगेन एट द लिटिल डॉग। मैंने फिर से उस छोटे से डॉग के बारे में डॉग की तरफ देखा। दैट वॉज द ट्रबल। अब डॉक्टर हैरियट को समझ में आ गया था कि ट्रबल क्या थी, परेशानी क्या थी। ट्विकी ओनली फॉल्ट वॉज ग्रीड। ट्विकी की सिर्फ इतनी गलती थी कि वो बहुत लालची था। ही हैड नेवर बीन नो टू रिफ्यूज फूड। वो उसने कभी खाने को ना करना सीखा ही नहीं था। मिसेस मतलब कि गलती मिसेस पॉम्फेरी की है। वो ट्रिकी को रोज़ रोज़ खाना इतना ज़्यादा देती कि जिसकी वजह से ट्रिकी इतना मोटा हो गया। ही वुड टेक अ मील एट एनी आवर्स ऑफ अ डे और अ नाइट। जो ट्रिकी था वो कभी भी खाना ले सकता था दिन और रात के किसी भी घंटे में। एंड आई वंडर्ड अबाउट ऑल द थिंग मिसेस पॉम्फेरी हैड नॉट मेंशनड। और मैं उन चीज़ों के बारे में वंडर था जो मिसेस पॉम्फेरी ने अभी तक मेंशन की ही नहीं थी। आर यू गिविंग हिम प्लेंटी ऑफ एक्सरसाइज। क्या आप उन्हें अब मिस्टर हैरियट बोलते हैं कि आपसे एक्सरसाइज भी करवाती हैं। अब मिसेस पॉम्फेरी कहती हैं, वेल ही हैज़ हिज लिटिल वॉक्स विद मी एज यू कैन सी, बट हॉटकिन द गार्डनर हैज़ बीन डाउन विद लैम्बेगो, सो देयर हैज़ नो ड्रिंक थ्रोइंग लेटली। तो मिसेस पॉम्फेरी बोलती हैं कि मैं उसे कभी कभी बहुत छोटी मोटी वॉक पे ले जाती हूँ। अभी भी जो आपने स्टार्टिंग में चैप्टर के स्टार्टिंग में पढ़ा था कि डॉक्टर हैरियट जो थे उन्होंने ट्रिकी को कहाँ देखा था, रोड पे, मींस ही वाज ऑन हिज वॉक। बट हॉटकिन हैडकिन मींस हैडकिन हु इज हैडकिन हैडकिन इज द गार्डनर ऑफ द मिसेस पॉम्फेरी हैड बीन डाउन विद लैम्बेगो। लैम्बेगो पेन इन द मस्कुलर एंड जॉइंट्स ऑफ द लोअर बैक। जो कभी कभी हमारी लोअर बैक पे दर्द होने लग जाता है, दैट्स कॉल्ड द लैम्बेगो। सो देयर हैज़ बीन नो रिंग्स थ्रोइंग लेटली। जो हेडकिन था वही जो गार्डन था वही ट्रिकी को रिंग थ्रोइंग करवाता था, लेकिन उसे तो वो ही वॉज सफरिंग फ्रॉम लैम्बेगो। सो देयर इज नो रिंग्स थ्रोइंग लेटली। लेट्स सी द वैल्यू पॉइंट्स। अब तक हमने जितना भी चैप्टर पढ़ा है हम उसके वैल्यू पॉइंट्स देख लेते हैं। जेम्स हैरियट स्टॉप्स हिज कार टू सी द पुअर हेल्थ ऑफ मिसेस पॉम्फेरीज डॉग ट्रिकी। जो जेम्स हैरियट है वो अपनी कार रोक देते हैं पुअर हेल्थ देखने के लिए मिसेस पॉम्फेरी के डॉग की। नेक्स्ट पॉइंट है डॉक्टर हैरियट वॉज रियली वरीड टू सी द डॉग ट्रिकी। जो डॉक्टर हैरियट थे वो बहुत वरीड थे ट्रिकी को देख के। ट्रिकी वॉज अ ग्रीडी डॉग हू लव फूड। ट्रिकी एक लालची कुत्ता था जो कि खाने से बहुत प्यार करता था, इसलिए तो ही वॉज लुक लाइक अ सॉस आई मीन सॉसेज। मिसेस पॉम्फेरी बिलीव दैट ही बिकम लेजी ड्यू टू सफरिंग फ्रॉम मेल न्यूट्रिशन। मिसेस पॉम्फेरी को अभी भी ये लग रहा था कि जो और मिसेस पॉम्फेरी को ये लगता था कि जो ट्रिकी था ही वॉज लेजी ड्यू टू सफरिंग फ्रॉम मेल न्यूट्रिशन। डॉक्टर एडवाइस मिसेस पॉम्फेरी टू पुट ट्रिकी अ स्ट्रिक्ट डाइट। जो डॉक्टर थी डॉक्टर हु वाज द डॉक्टर डॉक्टर हैरियट एडवाइस मिसेस पॉम्फेरी टू पुट ट्रिकी को एक स्ट्रिक्ट डाइट देने के लिए डॉक्टर हैरियट ने एडवाइस किया। डॉक्टर हैरियट आस्क्ड मिसेस पॉम्फेरी इफ शी बी हैड बीन गिविंग द डॉग प्लेंटी ऑफ एक्सरसाइज। मिस्टर हैरियट जब मिसेस पॉम्फेरी से पूछते हैं कि क्या उसे प्लेंटी ऑफ एक्सरसाइज करवाती हैं, मिसेस पॉम्फेरी कंटिन्यूज टू ओवर फीड ट्रिकी विच वॉज इन हिज कंडीशंस। मिसेस पॉम्फेरी हैं ये देखिए जो ट्रिकी है वो बहुत ही मोटा हो चुका है। मिसेस पॉम्फेरी कंटिन्यूज टू ओवर फीड ट्रिकी। जो मिसेस पॉम्फेरी है वो ट्रिकी को ओवर फीड करना कंटिन्यू करती हैं विच वॉज इज हिज कंडीशन, जो उसकी कंडीशन को और भी ख़राब कर देता है। लेट्स सी द नेक्स्ट पार्ट। आई ट्राई टू साउंड सर्व। मैंने सर्व थोड़ा स्ट्रिक्टली साउंड करने की कोशिश की। नाउ आई रियली मीन दिस। मेरा मीन अब यही है, मैं यही कहना चाहता हूँ। हु वाज रेफर्स टू आई रेफर डॉक्टर हैरियट।
He is the Dr. Harriet, he is Mrs. Pumphrey, and the dog was it. Now I really mean this. If you don't cut his food right down and give him more exercise, he is going to be really ill. You must harden your heart and keep him on a very sick bed. अब डॉक्टर हैरियट मिसेस पम्फ्री से कहते हैं कि मेरा कहने का यही मतलब है. ही वॉज वेरी स्ट्रिक्ट, अब वो स्ट्रिक्ट होने की थोड़ी कोशिश करते हैं. इफ़ यू डोंट कट हिज फूड राइट नाउ, अब आपने अगर उसका खाना कट नहीं किया और उससे एक्सरसाइज और नहीं दी तो वो सच में बीमार हो जाएगा. कौन बीमार हो जाएगा? ट्रिकी वाज सो इल. यू मस्ट हार्डन योर हार्ट एंड कीप हिम ऑन अ वेरी स्ट्रिक्ट डाइट. आपको अपना दिल कठोर करना पड़ेगा और उसे एक स्ट्रिक्ट डाइट पर रखना होगा. मिसेस पम्फ्री रंग्स हिज हैंड्स. मिसेस पम्फ्री अपने हाथ जैसे हम कभी कभी ऐसे हाथ क्रॉस करके खड़े रहते हैं, दैट्स कॉल्ड द रंग. ओह आई विल डॉक्टर मिस्टर हैरियट, तो मिसेस पम्फ्री कहती हैं अपने हाथों को ऐसे क्रॉस करते हुए. ओह आई विल, मैं करूँगी मिस्टर हैरियट, आई एम श्योर यू आर राइट. अब मिसेस पम्फ्री कहती हैं कि मुझे पक्का पता है कि आप सही हो, बट इट्स सो डिफ़िकल्ट, सो वेरी डिफ़िकल्ट. शी सेट ऑफ हेड डाउन. वो कहती है कि ये बहुत मुश्किल है, मतलब शी लव सो मच टू ट्रिकी. और जो ट्रिकी था वो खाने का बहुत ज़्यादा लालची था, और अगर उसे खाना ना मिले तो ही विल बी सो सैड नाउ. तो जो मिसेस पम्फ्री थी उन्हें ट्रिकी को देख के ट्रिकी जब सैड हो जाता था तो मिसेस पम्फ्री को अच्छा नहीं लगता था. तो उन्होंने कहा, मिसेस पम्फ्री ने कहा कि ये बहुत मुश्किल है उनके लिए. सी सेट ऑफ, वो थोड़ी उदासी हो गई. हेड डाउन, उन्होंने अपना सर थोड़ा नीचे किया. अलॉन्ग द रोड, रोड पे. एज ही डिटरमाइंड टू पुट द न्यू रिजाइन इनटू प्रैक्टिस इमीडिएटली, उन्होंने जैसा डिटरमाइंड किया था अगर वो पुट करेंगी तो प्रैक्टिस, उन्हें अब उसकी प्रैक्टिस इमीडिएटली करनी होगी. आई वॉच देयर प्रोग्रेस विद द ग्रोइंग कॉन्सर्न. ट्रिकी वॉज टॉटरिंग अलोन इन द लिटिल ट्विन कोट. जो ट्रिकी था, अभी आप इस फोटो में देख सकते हैं, एक लिटिल कोट में ही वॉज, उसने भी कोट पहन रखा है. ही हैड अ होल वार्डरोब ऑफ दीज कोट्स. उसके पास एक पूरी वार्डरोब थी. वार्डरोब मीन्स एन अलमीरा. ओके, वार्डरोब मीन्स एन अलमीरा लाइक दैट. ओके, for the cold weather and a raincoat for the wet days. He struggled on dropping on his harness. I thought it will be long before I hear from Mrs. Pumphrey. जो ट्रिकी था उसके पास ठंड के भी कोट थे, रेनकोट था उसके वेट डेज के लिए. ही स्ट्रगल ऑन ड्रॉपिंग ऑन हिज हार्नेस. जो मिस्टर हैरियट था उनको लगता था कि अब ट्रिकी जल्द ही बीमार होने वाला है. He expected call come within a few days. उन्होंने जो कॉल एक्सपेक्ट की थी, मतलब ये कॉल की मिसेस पम्फ्री का कॉल, और इसलिए क्योंकि ट्रिकी बहुत ज़्यादा बीमार होने वाला था, तो उन्होंने जो कॉल एक्सपेक्ट की थी मिस्टर हैरियट ने, वो थोड़े दिनों में आ गई. मिसेस पम्फ्री वॉज डिस्ट्रॉट. मिसेस पम्फ्री बहुत ही ज़्यादा सैड थी. ट्रिकी वुड ईट नथिंग. ट्रिकी कुछ भी नहीं खा रहा है. डिस्ट्रॉट मीन्स वेरी वरीड एंड अपसेट. वो बहुत ज़्यादा अपसेट थी. ट्रिकी कुछ भी नहीं खा रहा था. रिफ्यूज्ड इवन हिज फेवरेट डिशेज एंड बिसाइड्स. जो वो उन डिशेज को भी रिफ्यूज़ कर रहा है, उसकी फेवरेट डिशेज को भी वो रिफ्यूज़ कर रहा है. ही हैड बोर्ड्स ऑफ वॉमिटिंग्स. उसे बहुत ज़्यादा उल्टियाँ हो रही हैं. ही स्पेंड्स ऑल हिज टाइम लाइंग ऑन अ रग पेंटिंग. वो एक रग पेंटिंग पे पूरा दिन बैठा रहता है. Did not want to go for walk. वो अब आजकल वॉक पे जाना भी पसंद नहीं करता. Did not want to do anything. वो बस बैठे रहना चाहता है, कुछ भी नहीं करना चाहता. I had made my plans in advance. जो मिस्टर हैरियट थे उन्हें पता था कि ट्रिकी विल बी वेरी अर्ली इल. ट्रिकी जो था वो बहुत जल्दी बीमार हो जाएगा, तो उन्होंने अपने प्लान्स पहले से ही बनवा लिए थे.
The only way was to get Tricky out of the house for a period. अब एक आखिरी रास्ता बचा था, वो था कि ट्रिकी को घर से बाहर निकालना पड़ेगा थोड़े दिनों के लिए. I suggested that he be hospitalized for about fortnight. Fortnight means a group of 15 days. ये 15 दिनों के लिए उसे हॉस्पिटलाइज लेने का सजेशन मैंने दिया, मींस मिस्टर हैरियर ने दिया टू कैप्टन द ऑब्जर्वेशन, ऑब्जर्वेशन के अंडर रखने का. द पुअर लेडी ऑलमोस्ट स्वूंड मीन्स बेहोश हो चुकी थी. जो बेचारी लेडी थी, लेडी हु इज रेफर्स टू रेड लेडी, लेडी मिसेस पम्फेरी, शी वॉज श्योर ही वुड पाइन एंड ड्राई. उन्हें पता था कि वो मर जाएंगी, वो मर जाएगा उसके बिना. इफ़ ही डिड नॉट सी हर एवरी डे, अगर ट्रिकी उसे नहीं देखेगा, ही विल बी डाई. बट आई टुक अ फीम लाइन, पर मैंने एक दृढ़ रेखा खींच ली थी. ट्रिकी वॉज वेरी इल एंड दिस वॉज द ओनली वे टू सी हिम, पर मैंने उनका ढांढस बंधाते हुए कहा कि अब ट्रिकी बहुत ज़्यादा बीमार है एंड उसे बचाने का ये एक लास्ट ऑप्शन है. इन फैक्ट आई थॉट इट बेस्ट टू टेक हिम विदाउट डिले, और मैं तो ये कहता हूँ कि उसे बिना किसी देरी के हॉस्पिटलाइज्ड कर देना चाहिए. फॉलोइड बाई मिसिस पम्फेरी विलिंग आई मार्च्ड आउट टू द कार कैरिंग द लिटिल डॉग रैप्ड इन अ ब्लैंकेट. जो कि मिसिस पम्फेरी बहुत ज़्यादा रो रही थी. एंड आई मार्च्ड आउट टू कार कैरिंग द लिटिल डॉग. मैं कार की तरफ बढ़ा छोटे से कुत्ते को अपने गोद. द एंटायर साफ स्टाफ वॉज रोज एंड मीड्स रस्ट इन एंड आउट रिंग्स हिज डे बेड, हिज नाइट बेड, फेवरेट कुशंस, टॉयज एंड रबर रिंग्स, बास्केट बाउल, लंच बाउल, सपर बाउल. रियलाइजिंग दैट माई कार वुड नेवर होल्ड ऑल ऑफ द स्टफ, आई स्टार्ट टू ड्राइव अवे. जो मीड्स थी, जो एंटायर स्टाफ था, वो उन्होंने भागना शुरू कर दिया जो ट्रिकी का सामान था पूरा वो लेने के लिए. पर मैं ये जानता था, मुझे ये रियलाइज़ हुआ कि मेरी कार इससे ज़्यादा होल्ड नहीं कर पाएगी इतने सारे स्टफ को, तो मैंने गाड़ी चलाना शुरू कर दिया. एज आई मूव्ड ऑफ मिसेस पम्फेरी वॉज अ डिस्पायरिंग ट्रे, मतलब बहुत ज़ोर से चिल्लाई मिसेस पम्फेरी, थ्रू एन आर्मफुल ऑफ द लिटिल कोट्स थ्रू द विंडो. उन्होंने एक गुच्छा पूरे कोट्स का जो कि ट्रिकी के थे नीचे फेंक दिया खिड़की से. I looked in the mirror before I turned the corner of the driver. Means ऐसे उनका घर था मिसेस पम्फेरी का एंड जो राइटर की कार थी वो यहाँ थी. एंड जैसे ही वो ऐसे डोर से बाहर निकल रहे थे कार लेके, मिसेस उन्होंने मिरर से साइड मिरर से मिसेस पम्फेरी को देखा. कौन? एवरी बॉडी इन द टीयर्स, हर कोई आंसुओं में था. आउट ऑफ द रूम I glanced down at the pathetic little animal gasping on the seat by my side. वो जो छोटा सा कुत्ता था वो डॉक्टर की सीट बाई सीट पे बैठा था. But Hodgkin, I patted the head and Tricky made a brave effort to walk his tail. जो हैरियर थे उन्होंने ट्रिकी का सर सहलाया, उनके सर पर हाथ रखा. एंड ट्रिकी ने भी एक अच्छी ब्रेव होने की इफोर्ट में अपनी पूंछ हिलाई. पुअर पुअर ओल्ड लैड, आई सेड, दे हैव नॉट अ किक इन यू बट आई थिंक आई न्यू अ क्योर फॉर यू. कि तुम में थोड़ी सी भी एनर्जी नहीं है और मैं जानता हूँ कि तुम्हारा क्योर क्या होगा. और इस तरह डॉक्टर हैरी और उसे हॉस्पिटल में ले जाते हैं. और आज का वीडियो हम यहीं पे ख़त्म करते हैं. नेक्स्ट वीडियो मिलेंगी ओके बाय.